अब आपको बताएं कि बरतानवी शाही खानदान से मोहब्बत की याद में गाय फॉक्स डे का जश्न मनाया गया। लूटन बार काउंसिल ने भी वुडन पार्क में बॉनफायर नाइट का एहतमाम किया। बॉनफायर ने आसमान में रोशनियां बिखेर दी। तफसीलात इस रिपोर्ट में आपको दिखाते हैं। बॉनफायर नाइट बरतानिया की तारीख में इस वाक़े को गाय फॉक्स डे के नाम से याद किया जाता है। बरतानिया में इस दिन को मनाने का रिवाज 1605 ल्यूटन बार काउंसिल की जानिब से वुडन पार्क में बॉनफायर नाइट का तमाम हुआ, जिसे देखने के लिए शहरियों की बड़ी तादाद उमड़ आई और खूब लुत्फानंदोज हुई। हम यहाँ पे फायरवर्क्स देखने आए थे, सारी कम्युनिटी भी यहाँ पे सब इकट्ठे थे। हमने बहुत इंजॉय किया, बहुत मजा आया। सब बच्चों बड़ों ने बहुत इंजॉय किया और हम सब ने बहुत इंजॉय किया आज। I really like the fireworks. Thank you very much Luton Airport for fireworks. आपने बहुत इंजॉय किया, सब बच्चे आए थे, डिफरेंट कम्युनिटी के लोग थे, सब हमारे कजन्स, हम सब ने बहुत इंजॉय किया, स्पेशली बच्चे, and I hope next year will be more better than. So enjoy किया, thank you. It was so good this year, like all the music, and then what? And then like, oh, it was just so colourful and everything. I really like the fireworks. Thank you. Fireworks, they were good, and I liked all the songs, and I thought they were really good display this year, and I can't wait till next year. Why you call it the test? The fireworks was so fun this year. I enjoyed it. कहा जाता है कि इस दिन बरतानवी शाही सल्तनत को हमेशा के लिए खत्म करने की साजिश बेनकाब हुई थी और इस साजिश की मरकजी किरदार गाय फॉक्स को पार्लियामेंट के तहखाने से गिरफ्तार किया गया था और फिर इबरतनाक सजाए मौत दी गई। आज 400 साल गुजरने के बावजूद बरतानिया भर से लोग गाय फॉक्स से नफरत और शाही खानदान से अपनी मोहब्बत के बाजार में इस दिन को मनाते हैं।